अगर 25 से 30,000 के फीट पर प्लेन का इंजन फेल हो गया तो क्या होगा? पहले प्लेन उड़ता कैसा है ये तो जान लीजिए। क्या सिर्फ प्लेन इंजन की मदद से उड़ता है? नहीं, प्लेन इंजन और विंग्स दोनों की मदद से उड़ता है। इंजन प्लेन को आगे ढकेलता है, लेकिन विंग्स जो होते हैं वो प्लेन को लिफ्ट करके रखते हैं, ग्लाइड करवाते हैं और डायरेक्शन चेंज करवाते हैं। 2 या 4 इंजन वाले प्लेन में सारे इंजन एक साथ फेल हो जाएं ये एक्सट्रीमली इम्पॉसिबल है। एकाक इंजन फेल हो जाए ये भी रेयर केस में होता है, लेकिन अगर इंजन फेल होता है तो पायलट इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं। कभी कभी पैसेंजर्स को लैंड करने तक बताया भी नहीं जाता, प्लेन के विंग्स को एडजस्ट करके उसको ग्लाइड करवाया जाता है और लैंड करवाया जाता है। एक बात हमेशा याद रखना, हर उड़ने वाली चीज में इंजन्स नहीं लगे होते, जैसे आपका पेपर का प्लेन या फिर ग्लाइडर।